May I have your attention, please? Train number 15018 Gorakhpur Lokmanya Tilak Terminus Express from Gorakhpur to Lokmanya Tilak Terminus via प्रयागराज जेवकी Jabalpur, Itarasi, Bhusawal is arriving on platform number 2. Thank you. कृपया ध्यान दीजिए, गाड़ी संख्या 1501 गोरखपुर लोकमान्य तिलक टर्मिनस एक्सप्रेस गोरखपुर से चलकर प्रयागराज जेवकी जबलपुर, इटारसी, भुसावल के रास्ते लोकमान्य तिलक टर्मिनस को जाने वाली कुछ ही समय में प्लेटफॉर्म क्रमांक 2 पर आ रही है। धन्यवाद।